हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। मैं बहुत दिनों बाद एक वीडियो ऐसा बना रहा हूँ जो पेड़ पौधा के लिए, जो इतने भी मैं पेड़ भी लगा था, ये मैं घर में वीडियो शूटिंग कर रहा हूँ मेरा खुद का आंगन में। जैसे उसका आपको ये वीडियो आपको दिखाऊंगा, मैं जो पेड़ भी लगा है मेरा पिताजी के हाथ में लगा है, और यहाँ पे क्या क्या पेड़ हमने लगाया है आपको वो दिखाऊंगा। पहली बार आपको एक शायर सुनाता हूँ पेड़ पौधा के लिए। कहते हैं अभी कुछ काम नहीं है, सब लोग बेकार है। कहते हैं अभी कोई कुछ काम नहीं है, सब लोग बेकार है, सब लोग है फ्री। मैं बोलता हूँ जिंदगी में कुछ ना कुछ लगाइए ट्री। कैसे लगा? अगर आप एक दो पेड़ जिंदगी में लगाएंगे तो खूबसूरत परिवेश होएगा, आपका जो एटमॉस्फेयर और शानदार होएगा। ऐसे तो आपको ऑक्सीजन अभी खरीद करना पड़ रहा है, हो सकता है भविष्य में आपको आम जिंदगी में ऑक्सीजन घर पे लेके बैठना पड़ेगा। इसलिए आज से तैयार रहिए पेड़ पौधा लगाने के लिए। मैं और एक शायर बोलता हूँ, ध्यान दीजिएगा। शायर इस प्रकार है, ज़्यादा दिन दूर नहीं है जब आप हर वक्त जीने के लिए, ज़्यादा दिन दूर नहीं है जब आप हर वक्त जीने के लिए खरीद करेंगे ऑक्सीजन। क्यों नहीं आज से पेड़ पौधा लगाइए और करते रहिए प्लांटेशन। आपको मैं एक झलक दिखाता हूँ, यहाँ का मैं जितने भी पेड़ पौधा लगाया हूँ आपको एक झलक दिखाता हूँ, ठीक है। ये जो पेड़ है आप देख रहे हैं, ये हमने 5-7 साल पहले ही लगाए थे। ये लीमन का पेड़ है, आपको लीमन दिखा देता हूँ। ऑलरेडी हुआ है और भी इसका फूल भी आया है, देखो आप देख सकते हैं। लीमन यहाँ पे हुआ है, ठीक है। हमने लगाए थे पिताजी और मैं मिलके। ये अपना घर का ही वीडियो बता रहा हूँ, गाँव का, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सब हुआ है और भी फूल भी आया है। आपको अच्छा से दिखा सकता हूँ, ठीक है। ये सब देखिए नींबू हुआ है, ये छोटा सा नींबू है, और एक आप पेड़ दिखाऊंगा वहाँ पे भी नींबू है, ठीक है। जब तक आप घर में कुछ नहीं करेंगे ना, कुछ नहीं होने वाला है। जितने आप जगह है कुछ ना कुछ लगाते रहिए। पेड़ आपको और कुछ दिखाता हूँ, ये आप दूर से देखिए आराम से। ये देखिए यहाँ पे छोटे छोटे 2 आम का पेड़ है। ये जो पेड़ आप देख रहे हैं ना, बड़े बड़े लंबे लंबे नीचे से, ये जो है ना, ये है आपका यूकेलिप्टस से, आप इंग्लिश में बोल सकते हैं, ठीक है। अब उड़िया में आकाशी बोलते हैं इसको। यहाँ पे आप केले का पेड़ देख सकते हैं, ठीक है। आपको आइए और कुछ दिखाता हूँ। एक फूल का पेड़ है जो मैं 4 साल पहले लगाया था, बहुत छोटा था। ये भी फूल आना शुरू हो गया, देखिए। ये जो पेड़ है आप देख सकते हैं, फूल हुआ भी है, देखिए लाल का फूल है, जासवंत का पेड़ है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए ये नारियल का पेड़ है हमारा, ये वहाँ पे 2 पेड़ है। ये बड़ा पेड़ में नारियल हुआ है, ये बारिश चालू हो गया, देखिए। वो जो पेड़ है ना, बड़ा वाला नारियल पेड़ है, यहाँ पे 3-4 पेड़ लगाया पिताजी ने। वहाँ पे नारियल हुआ है, ढंग से आप देखेंगे ना, वहाँ पे नारियल हुआ है, देखिए। जूम करके आपको बताता हूँ, नारियल हुआ है, ठीक है। ये आपका नारियल पेड़ हो गया, मतलब 4 पेड़ अपना हुआ है। और आपको दिखाता हूँ अंदर जाके क्या क्या पेड़ हमने और लगाए। आप लोग भी पेड़ लगाइए सालों साल, हम हर साल भी लगाते हैं। हमारा और एक भी आंगन है, ठीक है। आपको और एक चीज़ दिखाता हूँ, कितना पेड़ है यहाँ पे देखिए। 1-2 पेड़ आम का है, वहाँ पे यूकेलिप्टस है। ये देखिए मैंने खुद ये लगाया था, सागवान देख रहे हैं ना, 1 2 3 करके। नहीं ये 3 है, 1 2 ये 3। ये जो बड़ा वाला पेड़ देख रहे, ये सागवान में 3 साल पहले ना, 3 साल पहले लगाया था हम लोग। ये देखिए आपको छोटा सा पेड़ दिखाता हूँ, एक छोटा सा, ये है लेमन ट्री। मैं एक कलम ही बनाया था इसका खुद का, पिछले कोरोना में आया था ना, कोरोना में 4 पेड़ बनाया था। 4 पेड़ में से 2 पेड़ अभी जिंदा है, ठीक है, और 2 मर गए। ये आपका लेमन ट्री जो वहाँ पे जो दिखा है ना लीमन का, उसका ही पेड़ है, मैं कलम ही बनाया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं इतने सारी केले का पेड़ है। आपको और एक साइड लेके जाता हूँ,
वहाँ पे आप देखेंगे कितने सारे हम पेड़ लगाए हैं यहाँ पे घर पे आंगन में। ठीक है, आप भी कुछ ना कुछ घर पे लगाते रहिए। हाँ दोस्त लोग, ये देखिए, ये जो नींबू है, ये लेमन का पेड़ है और एक है आंगन में, आप देख सकते हैं कितना सारा हुआ है। ये भी झुक गया है, यहाँ पे ज़्यादा सनलाइट आ नहीं रहा है। यहाँ पे पाम ट्री भी है साथ में, इसलिए उसका छाई इधर आ रहा है। अगले साल में हम हटा देंगे पाम ट्री, उसका कोई ज़रूरत नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैक फ्रूट का ट्री है। ये पूरा जो आप देखिए जो नींबू हुआ है, ठीक है, ये बड़ा साइज का लेमन है, अच्छा साइज का। जो बाजार में ₹2.5 जाता है ना, ये 2.5 से ज़्यादा जाता है। ये हम लोग बैगन का ट्री लगा है, बैगन भी हुआ है यहाँ पे। और एक आप ट्री देख सकते हैं, ये अपना आप ऑरेंज बोल सकते हैं, ऑरेंज ट्री। ठीक है, ये हमारा जासवंत ट्री है फूल का। आइए आपको और आगे दिखाता हूँ। ये फूल का पेड़ है, बहुत साल पहले हो गया, 4 साल 5 साल हो गया लगाए थे, ये हो गया। ये देखिए, ये भी फूल का पेड़ है। अभी आप दूर से आप देख पा रहे हैं, यहाँ हम लोग देखिए, ये चाचा जी ने लगाया था, हो गया 5-6 साल हो गए, बड़े बड़े पेड़ हो गए, यूकलिप्टस का है। ठीक है, आपको और एक पेड़ दिखाता हूँ, वो भी ऑरेंज का ही है, मेरा छोटा भाई ने लगाया था, आपको दिखाता हूँ। ठीक है, दूर से आपको दिखता है, आपको ऑरेंज भी दिखाता हूँ। देखिए, यहाँ पे भी देखिए, यह साइड में भी एक लेमन पेड़ है, इस साइड में भी बहुत सारे है, मतलब ये देखिए, आप देख पाएंगे आराम से। ये भी ऑरेंज के बोलते हैं इसको, अलग से कुछ उसका दूसरा नाम है। ये बहुत टाइम लेता है पकने के लिए, बहुत शानदार चीज़ है। आपको और दिखाता हूँ कुछ नज़ारा। ये देखिए, इतने सारे केले का पेड़ है। चलो वो साइड से चलो, पत्ती जो जा, यहाँ पे देखिए आप, यहाँ से ये चाचा जी ने सब लगाया। ये मिर्ची का पेड़ है, ये सब फूल का है। ठीक है, ये फूल का है, ये सब वेजिटेबल का है। ये देखिए, ये साइड से पूरा बैगन का है, वेजिटेबल का लगा हुआ है। ये भी वेजिटेबल देखिए, ये आम का पेड़ है। ठीक है, ये भी आम का पेड़ है। वहाँ पे दूर से आप देख सकते हैं केले का पेड़ है, यहाँ पे भी दूर से देख सकते हैं नारियल का पेड़ बना हुआ है। कितने सारे नारियल का पेड़ है। अब खुद बनाएंगे घर में पेड़ तो कुछ ऑक्सीजन भी आपको मिलेगा, वेजिटेबल करेंगे तो वेजिटेबल खाने के लिए मिलेगा। देखिए, इतने सारे बैगन का लगा हुआ है। ये भिंडी का है, इसे भिंडी का है। दूर से देखिए, ये आम का पेड़ है, एक यूकलिप्टस है, ये भी एक यूकलिप्टस का पेड़ है। मेरा चाचा जी ने टुंडली निकाल रहे हैं, टुंडली का पेड़ है, टुंडली का पौधा। इतने सारे पेड़ लगा हुआ है। ये देखिए, ये आपको गुआवा बोलते हैं ना, गुआवा, गुआवा का पेड़ है। धरता धरता बेटा किसी कोई नहीं। दोस्त लोग, आप लोगों को दिखाता हूँ मैं दूसरा हमारा जो बगीचा है, उस बगीचे में हम लोग आए। आपको वहाँ का दृश्य दिखाता हूँ, कितना पेड़ लगा है यहाँ पे चाचा जी ने। आपको ये नज़ारा दिखाता हूँ। ये देखिए, एक लीमन का पेड़ है, लीमन का पेड़ लगा हुआ है। ये भी एक लीमन का पेड़ है, ये लीमन का पेड़ एक लगा हुआ है। ये देखिए, ये जैकफ्रूट का ट्री है, वहाँ पे साइड में आकाशी का ट्री है। ये देखिए, ये सागवान का है, ये भी सागवान का है। ये भी जो लंबा सा दिख रहा है वो भी यूकलिप्टस का है। ये देखिए, सागवान है। ये यहाँ पे बहुत सारे पेड़ लगा हुआ है, एकदम जंगल की तरह जैसे दिख रहा है यहाँ पे,
बहुत सारे पेड़ लगा हुआ है। ये भी सागवान है, ये भी सागवान है। और इस तरफ देखेंगे तो पूरी तरह से आपको नज़ारा ये आएगा, चारों तरफ पूरा एकदम जैसे जंगल बना है ना, ऐसे सेम प्रकार का इतना पेड़ लगा हुआ है। आप लोग भी दोस्त लोग सब पेड़ लगाइए। अगर आपको पर्यावरण को बचाना है, फ्यूचर में ऑक्सीजन कम ना हो, आपको इसमें सब कुछ मिलता है, छाए, पेड़ पौधा, ऑक्सीजन, सब कुछ। कितने सारे यहाँ पे सागवान भी लगा हुआ है, आकाशी लगा है, मतलब यूकलिप्टस, बहुत सारे पेड़ है। आपको ये साइड में दिखाता हूँ। साइड में ये जो है बड़ा सा पेड़ दिख रहा है, ये आम का पेड़ है, इतने मोटे से। ये भी एक आकाशी है, लंबे से, ठीक है। ये सागवान है, ये भी सागवान है, ये सागवान है। और आपको दिखाता हूँ एकदम, ये नज़र आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा, बहुत सारे पेड़ है लगाया गया है। ये 2-3 साल का है, 3 साल का है ये। आपको और कुछ दिखाता हूँ। देखिए हमारा बगीचा है, पहले से लगाया गया था। ये आम का पेड़ है, यहाँ पे आम होता है, ये बहुत मीठा का आम है, बहुत मस्त मीठा है आम है। ये देखिए इतने सारे पेड़ है, ये सब आम का पेड़ है। ये जो लकड़ी दिख रही है ना, ये सागवान का लकड़ी है। और आपको दिखाता हूँ ये साइड में, ये बाम्बू का है, बाम्बू का पेड़। तो ये बहुत सारे आम का है, और ये भी आम का। ये जो आप लंबा सा देख रहे हैं आप, ये सागवान का है। ये फ्यूचर में और 10 साल चले जाएगा ना, इसका भी वैल्यू 30-40 हज़ार हो जाएगा, ज़्यादा भी हो सकता है। आपको और एक चीज़ दिखाता हूँ। दूसरे साइड में आप देखेंगे ना, हम उस तरफ नहीं जा रहे, लेकिन आपको यहाँ से आपको दिखाता हूँ। अब ये जो देख रहे हैं ना दूसरे उस साइड से, ये मैंने लगाया, मैं और पिताजी ने लगाया। अभी जो दिखा रहा था चाचा जी ने लगाया। ये जो सागवान का पेड़ दिख रहा है सब मैं और पिताजी ने लगाया। बहुत सारा पेड़, मतलब 10-12 पेड़ लगाए, ठीक है। ये छोटा सा आम है, एकदम मीठा सा आम है। ये छोटा सा आम बहुत काकड़ी का ऐसा लगता है। ये वीडियो बनाने का इसलिए ये मकसद है, ताकि हम लोग हर साल कुछ ना कुछ पेड़ लगाते हैं। आप लोग भी पेड़ लगाइए, ताकि पर्यावरण सुंदर हो, मस्त लगेगा आपको। हर जगह पे छाई नज़र आएगा, पेड़ नज़र आएगा। पेड़ नहीं तो ज़िंदगी नहीं है, आपको पता है। इसीलिए ये वीडियो में बनाना सोचा, ताकि तुम लोग, और कोई मेरा दोस्त लोग एक पेड़ लगाए और एक साल में, तो 10 साल में 10 पेड़ लगता है। एक साल में छोड़ो, 2 साल में एक भी लगाएंगे ना, तो 10 साल में 5 पेड़ लगता है। तो इससे देश दुनिया का बहुत अच्छा हो जाएगा। ये देखिए कितना अच्छा यहाँ पे पेड़ है आम का, एकदम सीधा है। आपको जो दिखाया था वो आपको रिटर्न दिखा रहा हूँ। आप यहाँ से एक से नज़ारा दिखेगा ना, पूरा जंगल के जैसे दिखता है। बार बार बोल रहा हूँ, इतना सारे पेड़ है। इसीलिए वीडियो बनाना मेरा जरूरी था, ताकि आप लोग को दिखा सकूँ हम लोग कितना पेड़ लगाते हैं। ऐसे हम बोलते नहीं है, लगाते हैं। ये चाचा जी ने पूरा लगाया, उस साइड से मैं जो दिखाया मैंने लगाया। और भी पीछे साइड नीचे है, वहाँ पे आकाशी लगा हुआ है, मतलब यूकलिप्टस लगा हुआ है। उस साइड में नहीं जा रहा हूँ, मेरे पास इतना टाइम नहीं है फिलहाल। और मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा ये वीडियो मेरा। और आप लोग भी रिक्वेस्ट है, आप एक पेड़ लगाइए कम से कम, ठीक है। आप यहाँ से देखेंगे बहुत अच्छा लग रहा है। ये सब 10 साल के अंदर बहुत बहुत बड़े हो जाएंगे, ठीक है। थैंक यू दोस्त लोग।